वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बढ़िया होंगे। मैं भी एकदम ठीक हूँ। तो आज की ब्लॉग की शुरुआत हो रही है मॉर्निंग के 9 बजे से। तो मैं गई हूँ नकुचिया ताल अपनी फैमिली के साथ। तो गाइस यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और हम लोग उठ चुके हैं। लेट उठे थे 7:30 बजे। तो अभी हमने ब्रेकफास्ट नहीं किया और रेडी भी नहीं हुए, बस हाथ मुँह धो के बैठे हैं, बातें कर रहे हैं। तो गाइस मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ का लोकेशन और यहाँ का व्यू। ये यहाँ पर रात में तो मैंने आपको दिखाया था, ट्री हाउस में रह रहे हैं। ये देखिए गाइस, नकुचिया ताल में एक पूरा विला ले रखा है। हस्बैंड देख रहे हैं, मैं एक ऊपर गए हूँ और हम नीचे फ्लोर पे हूँ मैं। तो गाइस ये देखिए, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। एक विला ये है, तो 3 बेडरूम है हमारे वाले विले में। तो गाइस ये देखिए, और यहाँ पे बारिश हो रही है। ये तो गाइस वो नाव और उसके मामा, ये देखिए यहाँ पे प्लांट भी लगा रखे हैं गाइस। इस टाइप का व्यू। आ रहा हूँ बेटा। ये देखिए गाइस, ये हमारा और बेडरूम है ऊपर जहाँ हम लोग रुके थे। ये हमारी बालकनी, अभी वहाँ से भी आपको दिखाऊंगी। और यहाँ पे बैठने का है। ये देखिए गाइस, बहुत ही अच्छा मौसम हो रहा है और काफ़ी ठंडा है यहाँ पे। हल्द्वानी में तो काफ़ी गर्मी थी और यहाँ पे झूला लगा है और हम लोग वहाँ पे भी बैठ सकते हैं, वहाँ पे भी लगे हैं। तो गाइस ये देखिए, अभी मिलाते हैं आप लोगों को घर के और लोगों से। सब लोग कुछ ना कुछ कर रहे हैं। तो गाइस अभी देखते हैं कहाँ जाते हैं। कहीं घूमने का भी है, हो सकता है, या सीधे घर भी निकल सकते हैं। तो टीवी और भैया लोग यहाँ लेटे हुए हैं और नाव का ब्लॉगिंग चल रहा है और हस्बैंड यहाँ पे हैं। तो वैसा भी हम लोग कल के ही कपड़ों में हैं। यहाँ देखिए पानी आ रखे हैं, बाहर से विंडो खुली होगी। मम्मी यहाँ लेटी है। एक बेडरूम ये है, एक वो है, और गाइस ये हमारा वाला है जहाँ हम लोग लेटे थे। तो मैं यहाँ की बालकनी से आपको दिखाती हूँ। ये हमारा बेडरूम, मैंने सारे सामान रखे हैं। तो गाइस ये कल लॉक था तो आपको मैं दिखा नहीं पाई। ये देखिए गाइस, ये पूरी बालकनी है। ये देखिए गाइस, अभी मैं इस वाले फ्लोर पे थी। ब्रेकफास्ट में दही, अचार और आलू का पराठा और पोहा है। मेरी पोहा ये और इनका चल रहा है कार्टून। आओ खाओ बेटा। ये टॉम एंड जेरी। भैया वहाँ खा रहे। ये मैं हो चुकी हूँ रेडी, अभी शूज पहनने हैं। तो गाइस ये देखिए, अब बारिश थम गई है। ये देखिए गाइस, तो गाइस मैं रेडी हो चुकी हूँ। तो ये मेरा फाइनल लुक देख सकते हैं। और बारिश भी रुक गई है, ये देखिए। और दीदी लोगों का हो रहा फोटो शूट, दिखाती हूँ आप लोगों को। ये फिलहाल मम्मी का हो रहा है। कहीं ज़्यादा घूमना वूमना नहीं है, तो सीधे घर ही निकलना है। तो फिर से गाइस, फिर से बारिश आ गई है। ये देखिए गाइस, बहुत तेज़ बारिश, ये साउंड भी आ रही है। देखिए गाइस, हम लोग जा रहे हैं घर की ओर। कोई इशू नहीं। तो हस्बैंड चेक करने जा रहे हैं कुछ छूटा तो नहीं है। तो गाइस अच्छा, तो गाइस मैं झूला झूल रही थी और मेरे हस्बैंड वीडियो बना रहे थे। मुझे झूला झूलना बहुत पसंद। तो गाइस हम लोगों ने अभी काफ़ी फ़ोटो शूट करा सब लोगों ने। तो अब जा रहे हैं हम घर की तरफ। तो दीदी लोग तो चले गए, मम्मी, मेरे हस्बैंड और मैं पीछे हैं। हस्बैंड एक बार रूम में चेक करने गए हैं कि कुछ चीज़ छूटी तो नहीं है। तो गाइस काफ़ी अच्छा लगा और यहाँ पे काफ़ी अच्छा वेदर है। मतलब मीन्स कि बहुत ठंडा है। हल्द्वानी में तो काफ़ी गर्मी है, बट यहाँ पे काफ़ी अच्छा सुकून मिल रहा है।
और हम लोगों ने गाड़ियाँ हैं, दीदी लोग यहाँ पे हैं, तो हम जा रहे हैं। इस टाइप का रास्ता ये देखिए गाइस। इस अभी मेरी सीट ज़रा चेंज हो चुकी है, हम पीछे बैठ चुके हैं। ये देखिए निकल गए यहाँ से, काफ़ी अच्छी लोकेशन थी। ये देखिए गाइस, यहाँ पे नर्सरी है नकुचेता की, बहुत सुंदर सुंदर प्लांट लगे हुए हैं यहाँ पे। देखिए कितना बड़ा कटहल है। हम पहुँच गए हैं भीमताल। ये देखिए गाइस, photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. I remember when we were staring a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. हम पहुंच चुके हैं KFC हिमालयन रूट। तो हल्द्वानी पहुंच चुके हैं हम, अब सीधे निकलते हैं घर की ओर। डॉगी के लिए शैम्पू और कीड़ी की दवा। तो गाइस हम चले गए हैं शॉप के अंदर। ये ना मैं छोटे वाले के लिए बोल रही थी, तो बड़े वाले को लेना है तो डॉगी और कैट के लिए ले सकते हो। देखो ये डॉग के हैं, इतने सारे फ्रूट्स खाने के लिए, शैम्पू भी है और यहाँ पे मेडिसिन भी मिलती है, और कैट के लिए भी है। बस ये देखो पेडिकेयर खाने के लिए, और उनकी वो भी है चेन वेन बांधने के लिए। सामान आ गया और ये 20 रुपये का। मैं अपनी छोटू के लिए लेके जा रही हूँ, पोगी के लिए, उसके गले में बांधूंगी। पोगी से चल के आई हूँ। बड़े भी हैं गाइस, क्या नौजिया टाइप तो पीते हैं। नींबू पानी। घर पहुँच चुके हैं, मम्मी खिलाने लगी हैं। गाड़ी पार्क कर दी अंदर, गेट लॉक हो चुका है हमारा। हस्बैंड निकाल रहे सामान, मम्मी दे रही है उनके लिए। हम खाना लेके आए तो बिल्ली और कुत्ते को खाना। हस्बैंड निकाल रहे सामान गाड़ी से, चलते हैं अंदर। मज़े हो रहे गाइस, खाने के मज़े। मांग भी लिए खाने के लिए मम्मी से, इसके लिए खाने के लिए हमारा छोटा सा लाल कहाँ होगा? लाल चिपड़ू चलने में चीज लेके आई हो। अच्छा घर तो गाइस सब चेंज करता है, मिलते हैं आपको थोड़ी देर में लंच करते। सब करते हैं लंच में है पापा ने बना की उड़द की दाल और राइस। तो करते हैं लंच, उसके बाद मिलते हैं आप लोगों को। सारे कपड़े निकाल दिए धोने के लिए, आज तो थर्सडे, कल धोऊंगी। तो सारा सामान फैला हुआ है। अभी आए थे, थोड़ी देर रेस्ट किया, खाना वाना खाया, तो अब फिर से सामान संभालते हैं। उसके बाद मिलते हैं थोड़ी देर में। अभी बर्तन भी धोने हैं। यहाँ पे बन रहा मिक्स वेज, तो और प्याज टमाटर काट दिया मैंने, और बनाती हूँ सब्जी। और बगल में हस्बैंड बना रहे हैं मैगी। पजवाजी को लग चुकी है भूख। ऐसी वाली मैगी तो हम भी खा सकते हैं, वैसे तो हमने मैगी खाना छोड़ रखा है। दोगे मुझे? नहीं मिल पाएगी, मैं छीन के खा लूँगी। मेरे हस्बैंड की मैगी बन रही है, ये देखिए। उनको भूख लग गई, उन्होंने खाना नहीं खाया अच्छे से, लंच अच्छा नहीं किया था उन्होंने, तो ये बन रही उनकी मैगी। तो वैसे देखिए मिक्स वेज।
जो कटी हुई आती है पैकेट में। हम अपना फेवरेट शो देखते हुए भाभी जी घर पे है, उसके साथ हम मैगी खा रहे हैं हस्बैंड और मैं, देखते देखते। कैसे बनाई है तुमने मैगी? तो गाइस डिनर हो गया हमारा, अब सोते हैं क्योंकि कल भी सही से सोए नहीं थे, रात में बहुत लेट सोए थे। तो 1-2 बजे तक तो हमने मूवी देखी थी, उसके बाद ही सोए थे। तो वहाँ पे अच्छे से एकदम से नींद नहीं आई सही से। तो गाइस अब बज रहे 11:30। तो आज का ब्लॉग हम यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आप लोगों को मेरा आज का ब्लॉग पसंद आए, तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय, गुड नाइट।